Good morning, my dear student. Today we are going to read class 8 SST. In SST, today we will discuss the civics chapter 6, understanding our criminal justice system. In this chapter, we will talk about that the general process of our criminal justice system. How can the process run in our society? How can police handle the criminal cases, and what happened after FIR? What is the meaning of FIR? What is the meaning of accused? What is free trial, and what is the role of police in criminal justice, and what is role of public prosecutor in criminal justice? Role of court, also role of judge, it means also we'll discuss in this paragraph. This is general information. Everyone know about that. What is their right and what is the procedure behalf of police take step against the crime. Everything we will discuss in this chapter. The chapter is very interesting. This is the general information which is happening surrounding you. If you will minutely observe about the society, then you can easily find such type of cases. What happened there? What is the actual process? What should be? You can understand. Okay, let's start with chapter 6, understanding our criminal justice system. When we see someone violating the law, we immediately think of informing the police. You might have seen either in the real life or in the movies, police officers filling reports and arresting person. Because of the role play by police in arresting person, we often get confused and think that it is the police who decide whether a person is guilty or not. This, however, is far from true. After a person is arrested, it is a court of law and decide whether the accused person is guilty or not. According to the Constitution, every individual charged of the crime has to be given a fair trial. This is the very important thing. Constitution provides us this facility for everyone. Article 39A. We will discuss on Article 39A and Article 22. What is given in this article? Which type of rights given by our Constitution? Our Constitution, which type of rights gives us? Article 22, Article 39A. Both articles are very important for the common people. Dear student, it is clear written here what I have read. मैंने पढ़ा, मैंने कहा कि जब हम, आपने हर जगह देखा होगा कि जब कोई अपराध करता है, जब कोई क्राइम करता है, तो सबसे पहले पुलिस को खबर करते हैं। ये आप सामान्य जीवन में भी देख सकते हैं, एंड यू कैन वॉच इट इन मूवी आल्सो। आपने फिल्मों में भी इसे देखा होगा, पिक्चर्स में इसे देखा होगा, मूवी में इसे देखा होगा। पुलिस आती है और पुलिस ऑफिसर उस व्यक्ति को या जो अपराध करता है, अपराधियों को गिरफ्तार करती है। गिरफ्तार करके पुलिस उन्हें कोर्ट में ले जाती है। लेकिन इसके पहले पुलिस जो काम करती है, पुलिस का आना, अपराधी को पकड़ना, उसके ऊपर FIR करना और उसे किस क्राइम में उसे अरेस्ट किया जा रहा है, इन चीज़ों के पूरा लिखा तैयार करना, इससे हमें
प्रथमतया देखने में ऐसा लगता है कि पुलिस ही वो अथॉरिटी है जो लोगों के अपराधों को निर्धारित करती है, या पुलिस ही ये तय करती है कि कोई अपराधी है या नहीं है। लेकिन क्या ऐसा वास्तव में है? नहीं। दिस हाउएवर इज फार फ्रॉम ट्रू। आफ्टर ए पर्सन इज अरेस्टेड, इट इज ए कोर्ट ऑफ लॉ दैट डिसाइड वेदर द एक्यूज्ड पर्सन इज गिल्टी और नॉट। पुलिस को अधिकार नहीं कि वो ये डिसाइड करे कि वो गिल्टी है कि नहीं। पुलिस सिर्फ आरोपी को पकड़ सकती है, वो पकड़ने के बाद पुलिस का काम खत्म, वो कोर्ट के सामने उसे पेश कर देगी। कोर्ट डिसाइड दैट द पर्टिकुलर पर्सन आर गिल्टी आर नॉट, वो दोषी है या नहीं है। एक्यूज्ड पर्सन गिल्टी आर नॉट, इट इज डिसाइडेड बाई कोर्ट नॉट पुलिस। पुलिस ये डिसाइड नहीं करती, ये डिसाइड करने का काम कोर्ट का होता है। अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन एवरी इंडिविजुअल्स चार्जेस ऑफ क्राइम हैज टू बी गिवन फेयर ट्रायल। कोर्ट के अनुसार, हमारे संविधान के अनुसार, आवर कॉन्स्टिट्यूशन गिव्स अस प्रोसीजर कि अगर किसी भी व्यक्ति पर कोई आरोप लगाया जाता है तो उसके लिए उसे निष्पक्ष सुनवाई का अधिकार होता है। फ्री एंड फेयर ट्रायल की व्यवस्था हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने किया है, हमारे संविधान ने दिया है। डू यू नो व्हाट इट मीन्स टू गेट फेयर ट्रायल? हैव यू हर्ड ऑफ एन FIR? और डू यू नो हु इज पब्लिक प्रोसिक्यूटर? इन दिस चैप्टर वी यूज अ फिक्शनल केसेस ऑफ थेफ्ट टू ट्राई एंड हाईलाइट द प्रोसेस as well as the role of different individuals in the criminal justice system. Most cases go through a process that is similar to one discussed in our fictional cases. Therefore, understanding these process as well as the role of the different process, different person should play within the criminal justice system is the criminal justice system is the crucial. So that if ever the occasion should arise, you are aware of that process that should be followed. Do you know what is the meaning of FIR? Do you know what it means to get a FIR trial, a fair trial? What is a FIR and what is fair trial? There is two word. You can understand here. We will discuss on that. Have you heard an FIR? क्या आप कभी FIR सुना आपने? कभी आपने फेयर ट्रायल, निष्पक्ष कार्रवाई की बात कभी देखी? Do you know who is public prosecutor is? क्या आप पब्लिक प्रोसिक्यूटर को जानते हैं? क्या कभी उसके बारे में सुना है? In this chapter we use the fictional cases of theft to and highlighted the process as well, the role of the different individual इन द क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम। एक काल्पनिक कहानी के आधार पर, एक फिक्शनल स्टोरी के आधार पर हम यहाँ पे इन सारे चीज़ों को समझेंगे। चोरी का एक फिक्शनल केस जिस पे हम डिस्कस करेंगे। वी विल डिस्कस ऑन द फिक्शनल केसेस ऑफ द थेफ्ट एंड बिहाव ऑफ दैट स्टोरी वी कैन इजली अंडरस्टैंड दैट वाट इज द मीनिंग ऑफ फेयर ट्रायल, वाट इज द मीनिंग ऑफ FIR, वाट इज द रोल ऑफ पब्लिक प्रोसिक्यूटर एंड वाट इज द रोल ऑफ judge or court. We will easily understand having read the fictional cases. This is case study which is given in our book. Dear student, it is very interesting story which we are going to discuss. But you have to think in your mind that what happened in that case when you are illiterate, when you have no money, how can you save yourself? Suppose you blame that you are a thief, but you didn't. That is the very important. In the case study, we will discuss that how can you save and what happened. The Sheila Abraham, she was servant in the Sindhi family. Okay, let's start this
कार्टून दिस स्टोरी एट देयर अपार्टमेंट मुंबई मिसेस शिंदे इज गेटिंग ड्रेस्ड सी हैज बीन द फ्रेंटिकली सर्चिंग फॉर द गोल्ड चेन फॉर ओवर एन आवर आई एम श्योर इट वॉज इन दिस ड्रावर वेयर कुड इट बी एक अपार्टमेंट है मुंबई में मिसेस शिंदे तैयार हो रही हैं सी हैज बीन फ्रेंटिकली सर्चिंग हर गोल्ड चेन फॉर ओवर एन आवर एक घंटे से वो अपने सोने की चेन ढूंढ रही हैं उन्हें उनकी सोने की चेन नहीं मिलती गले में पहनने वाली चेन वो ऐसे एज्यूम करती हैं आई एम श्योर इट वॉज इज ड्रा मुझे एकदम याद है कि ये मेरी चेन जो थी वो मेरे ड्रा में ही थी वेयर कुड इट बी कहाँ गया होगा ये एंड सडनली हिज हस्बैंड्स वॉइस कमिंग उनकी आवाज़ आती है उनके पति की हरी आप जल्दी करो वी आर गोइंग टू बी लेट फॉर द वेडिंग शादी की पार्टी में जाने के लिए हम लेट हो रहे हैं कहाँ हो जल्दी करो आई कांट फाइंड माई गोल्ड चेन टोल्ड बाई हर वाइफ मिसेस शिंदे इट इज नॉट द ड्रावर सस्पेक्ट दैट शांति माइट हैव स्टोलन इट सी ऑलवेज स्पेंड ए लॉन्ग टाइम डस्टिंग माई रूम मिसेस शिंदे एक आरोप लगाती है कि उनके घर में काम करने वाली सर्वेंट जिसका नाम शांति अब्राहम है ये शांति अब्राहम ने ही उनकी ड्रा से उनकी गोल्ड चेन निकाली है उनकी गोल्ड चेन की चोरी की है क्योंकि उनका मानना है कि शांति अब्राहम काफ़ी लंबे समय तक जब घर की सफाई करती है तो उनके कमरे में काफ़ी टाइम देती हैं इट मीन्स सी मिसेस शिंदे ब्लेम्ड हर सर्वेंट शांति अब्राहम दैट मे बी सी इज सस्पेक्ट शांति माइट हैव स्टोलन इट सी ऑलवेज दिस इज द वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स हैविंग अंडरस्टैंड यू दैट वॉट इज द एक्चुअल केसेस शांति द शांति हेम्ब्राम हैज बीन वर्किंग इन द हाउस फॉर शांति हैव यू बिगन टू स्टील नाउ एंड दैट टू माई गोल्ड चेन ब्रिंग योर ट्रंक आई वॉन्ट टू सर्च इट वी हैव कॉल्ड द पुलिस सो इफ यू हैव द चेन रिटर्न इट नाउ मैडम आई हैवंट स्टोलन इट ओके द जनरल कन्वर्सेशन बिटवीन द शांति अब्राहम एंड मिसेस शिंदे मिसेस शिंदे ब्लेम्ड मिसेस शिंदे आस्क्ड शांति अब्राहम दैट कि तुमने अगर लिया है गोल्ड चेन तो मेरी वापस कर दो और तुम्हारी जो ट्रंक है तुम्हारा बक्सा है वो मेरे पास लाओ मैं उसे चेक करूंगी हमने पुलिस को खबर कर दी है शांति अब्राहम रिप्लाइड मैडम आई हैवंट स्टोलन इट शांति अब्राहम कहती हैं कि मैंने इसे नहीं चुराया सर्वेंट कहती है कि मैंने आपका गोल्ड चेन नहीं लिया मिस शिंदे सर्च शांति ट्रंक एंड फाइंड एंड एनवेलप विद आर एस 10,000 इन इट ही स्क्रीम्स एट शांति मिसेस शिंदे उसके ट्रंक की तलाशी लेते हैं उसके ट्रंक में उन्हें 10,000 रुपयों की एक इन्वेलप मिलती है इस इन्वेलप के आधार पे वह ऐसा मानते हैं ऐसा सोच लेते हैं कि शांति ने ही उनके पत्नी की गोल्ड चेन चुराई उसको बेचा और उसी के ये 10,000 रुपये उसके पास हैं ये सब कुछ पर्सनल थिंकिंग के आधार पे आरोप प्रत्यारोप शांति के ऊपर लगाए जा रहे थे मिस्टर शिंदे आस्क्ड शांति दैट व्हाट इज दिस शांति अब्राहम रिप्लाइड साहब माय ब्रदर एंड आई हैव बीन सेविंग दिस मनी ओवर द लास्ट 1 ईयर वी वांट टू बाय ए बुल When we go to our village, madam, I am innocent.
Santi Abraham. Again and again, अपने मास्टर से रिक्वेस्ट करती है, रिक्वेस्टिंग दैट आई एम नॉट थीफ, मैं चोर नहीं हूं, मैंने गोल्ड चेन नहीं चुराई। हम जो 10,000 रुपये आपने पाया, मैं और मेरा भाई पिछले एक साल से वो पैसे इकट्ठा कर रहे हैं कि हम अपने गांव जाकर एक बैल खरीद सकें। हम निर्दोष हैं, आई एम इनोसेंट। Mrs. Shinde has come to the police station. I have come to file an FIR. There has been a theft in my house. My maid Santi has stolen my wife's necklace. Yes, Mrs. Shinde reaches police station and launches the FIR against her maid Santi Abraham. According to him, that Santi Abraham, what? Kya kiya usne? Stolen her wife's नेकलेस, हर वाइफ गोल्ड चेन नेकलेस। सब इंस्पेक्टर राव, क्या किया उन्होंने? सब इंस्पेक्टर राव ने शिंदे के FIR को दर्ज किया, उन्होंने इस FIR को नोट कर लिया। मिसेस शिंदे रिटर्न विथ सब इंस्पेक्टर राव, आई विल नाउ राइट द स्टेटमेंट्स दैट मिस्टर एंड मिसेस शिंदे मेक अबाउट दिस थेफ्ट। Let me seal the envelope that has the money and take it with me as evidence. I am arresting Santi and taking her to the police station. Mr. Rao, who was police inspector, who completed his act, उन्होंने वो स्टेप्स लिए, उन्होंने मिसेस शिंदे के कहने पे अब उनकी मेट के ऊपर FIR लॉन्च किया, FIR उनकी दर्ज की मिसेस शिंदे की, और जांच के लिए, एविडेंस के लिए उन्होंने उनके इन्वॉल्व जिसमें 10,000 रुपये थे वो लेके वो पुलिस स्टेशन चले गए। प्लीज डोंट लेट हिम टेक मी, हैव नॉट स्टोलन द चेन, दिस इज माई hard earned money, it is asked by Santi Abraham. Santi Abraham inspector Rao se kehti hai ki isko mat lijiye, let him take me, ise mat le jaiye, ye hamare ek saal ke kathor mehnat ka paisa hai. But he didn't listen. Sushil, Santi's brother, arrives and pleads with SI sub inspector Rao to release Santi. She has been arrested for the theft of gold chain. You can go to court and get a bail order. Police inspector replied him, court jao, court se bail ki order lao, tabhi hum tumhari patni ko chhodenge. Ab, but where will I get the money to hire a lawyer? And who will stand as surety for her? You have taken all of our saving and seal it. Sushil, he was brother of Santi Abraham. He reached police station and requested to Mr. Rao that my sister, she was not guilty, so please free him. Inspector replied him, go. You have to, क्या लाना पड़ेगा आपको? आपको बेल के पेपर लाने पड़ेंगे कोर्ट से, तभी हम आपकी पत्नी को छोड़ेंगे, सॉरी तभी मैं आपकी बहन को छोड़ूंगा, ऐसा इंस्पेक्टर राव डांटते हुए सुशील को कहते हैं। सुशील बेचारा बहुत परेशान, वो कहता है कि मैं वकील की फीस कहाँ से लाऊंगा और उसके लिए कौन जमानती बनेगा? आपने हमारी सारी कमाई तो सील करके अपने पास रख ली है, फिर हम पैसे कहाँ से खर्च करेंगे? बट वेयर विल आई गेट मनी टू हायर ए लायर एंड हु विल स्टैंड एज सियोरिटी फॉर हर? यू हैव टेकन ऑल ऑफ आवर सेविंग एंड सील्ड इट, हमारी सारी सेविंग को आपने ले लिया है, उसे सील कर दिया है। एस आई राव फोर्सिबली
keep Sushil in the police station for 2 days. Sushil is abused and beaten by S.I. Rao and other police constables. They try to make him confess that he and his sister Shanti had a gang of the domestic servant that had stolen jewelry from other home. There have been other complaints of theft of jewelry from the Shinde's neighborhood. As Sushil keeps repeating that he is an innocent factory worker, the police let him go after 2 days. सुशील को भी इंस्पेक्टर राव ने 2 दिन तक हवालात में बंद कर दी, जेल में बंद कर दिया और सब इंस्पेक्टर राव के साथ पुलिस कांस्टेबल ने उसे खूब पिटाई की और उस पर प्रेशराइज किया कि तुम ये बात स्वीकार करो कि तुम लोग घरेलू नौकरों का एक गिरोह चलाते हो, गैंग चलाते हो और तुम उसके मुखिया हो और तुम लोग घरों में घुस के लूटपाट करते हो। लेकिन अंत तक पिटाई के बाद भी सुशील ने ये बात कही कि नहीं, मैंने ये नहीं किया है। 2 दिनों तक जेल में बंद रखने के बाद, हवालात में बंद रखने के बाद सुशील को पुलिस ने छोड़ दिया। ऑल्दो द कोर्ट ग्रांटेड बेल शांति आफ्टर ए मंथ, सी वॉज अनेबल टू गेट एनी वन टू स्टैंड द श्योरिटी फॉर हर RS 20,000। सी देयर फोर continue to be in jail. She is very transmitted she was very traumatized. She is worried about what will happen during the trial. अदालत कोर्ट ने एक महीने बाद भी शांति की जमानत की अर्जी एक महीने बाद शांति की जमानत की अर्जी तो कबूल कर लिया, लेकिन लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह थी कि कोई उसका जमानती नहीं बना 20,000 के लिए और इसलिए वो जेल में 1 महीने तक पड़ी रही। वो गहरे सदमे की हालत में थी, ट्रामास थी, ट्रामेटाइज्ड हो गई थी, वो सदमा लग गया उसको। उसने सोचा, वो डरी हुई थी कि मुकदमे का क्या नतीजा निकलेगा, मेरा क्या होगा, मैंने तो कुछ गलत नहीं किया, सिर्फ मैडम के शक की वजह से ही मैं सलाखों के पीछे आ गई और हम लोग जो पैसा बचाए थे अब वो हमें कभी वापस नहीं मिल पाएगा। दैट इज द वेरी इंपॉर्टेंट, व्हाट विल हैपन टू मी, आई हैवंट डन एनीथिंग रॉन्ग एंड इट आई एम बिहाइंड बार जस्ट बिकॉज मैडम सस्पेक्ट मी एंड देन मनी दैट वी हैव बीन सेविंग विल आई एबल गेट इट और बैक, क्या वो पैसा हमें मिल पाएगा या नहीं, मैडम जानबूझ के गलत तरीके से हमारे ऊपर आरोप लगा रही हैं। द पुलिस फाइल चार्जशीट इन द मजिस्ट्रेट्स कोर्ट, द कोर्ट गिव्स ए कॉपी ऑफ चार्जशीट इंक्लूडिंग स्टेटमेंट्स ऑफ विटनेस टू शांति। शांति टेल्स the court that she was no liar to defend her against false case of theft. The magistrate appoints advocate Kamala Roy as Shanti's defense lawyer at the government's expense. Police file jab court pe charge karti hai to court gives copy charge sheet including statement of the witness to Shanti. Court ek copy Shanti ko deti hai। शांति कोर्ट से कहती है कि आई हैव नो लायर, मेरे पास लायर नहीं है, एंड आई एम नॉट कैपेबल टू हायर ए लायर, और हम मैं एक लायर को भी हायर करने के लिए कैपेबल नहीं हूँ। ऐसे केस में द मजिस्ट्रेट अपॉइंट्स एडवोकेट कमला राय, कमला राय को सरकारी खर्चे पे एक पब्लिक प्रोसिक्यूटर, सी इज पब्लिक प्रोसिक्यूटर। जब कोर्ट ने एक क्या किया, एक वकील को कमला राय को डिफेंस लायर के रूप में शांति अब्राहम के लिए प्रोवाइड किया। आई हैव ऑलरेडी डिस्कस अबाउट आर्टिकल 22 एंड आर्टिकल 39A। अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 22 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन एवरी पर्सन हैज फंडामेंटल राइट्स टू बी डिफेंड बाय लॉयर। आर्टिकल 39A ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन
Constitution place a duty upon the state to provide light to any citizen who is unable to engage one due to poverty or other disability. Okay, here are my case paper. I have been false accused to stealing my employer's gold chain. Advocate Kamala Raya meets Shanti in the court and Kamala Raya asked Shanti Abraham. Shanti Abraham replied these questions. Shanti Abraham always told what I am not guilty. They found arrest 10,000 in Shanti's trunk and said that this was the money she got from stealing that chain, but this is money that we have been saving up together. The court frames charge for the theft, Mr. Shinde's gold chain and the possessions money arrest 10,000 got from the stealing. I plead not guilty and I claim trial. Ye Kamala Raya public prosecutors unse milti hain, Shanti Abraham se unmein baat karti hain ki तुम्हें ये पैसे कहाँ से मिले. वो कहती है कमला राय जब पूछती हैं तो शांति अब्राहम बोलती हैं कि ये मेरे मुकदमे के कागज़ हैं, मेरे मालिक ने हार चुराने का झूठा आरोप मुझ पर लगाया है. उन्होंने शांति के बक्से में 10,000 रुपये मिले. उन्हें लगता है कि मैंने ये पैसे हार चुरा करके प्राप्त किए हैं. अदालत शांति पर आरोप लगाती है. अब मुकदमा शांति के ऊपर चलता है. वहाँ पे द कोर्ट फ्रेम्स अ चार्ज ऑफ थेफ्ट ऑफ मिसेस शिंदेस गोल्ड चेन एंड द पर्सन ऑफ मनी आर एस 10,000 कॉट फ्रॉम द सीलिंग स्टोलन प्रॉपर्टी. अदालत शांति पर यह चार्ज लगाती है कि शिंदे का सोने की हार चुराया और चोरी का हार बेचकर शांति को जो 10,000 रुपये मिले थे उसके पास पाए गए. शांति कोर्ट में चिल्लाती है, मैं निर्दोष हूँ, मेरी सुनवाई हो, मैंने चोरी नहीं किया है. मजिस्ट्रेट के यहाँ मुकदमा शुरू हो जाता है. सरकारी वकील राज की ओर से हाजिर होता है और वो श्रीमती एवं शिंदे के मुख्य गवाह के रूप में बुलाता है और वो बुला के पूछता है, तो बताइए श्रीमती शिंदे, आपका हार किस तरह से गायब हुआ. पब्लिक प्रोसिक्यूटर आस्ट, सो टेल मी मिस शिंदे, हाउ डिड द गोल्ड चेन गो मिसिंग. I had kept my chain in drawer. Shanti stole it. No other outside except Shanti goes into my room. Mr. Shinde search her trunk in the front me and we are shocked to find 10,000 in a envelope. Shanti got this money from selling my gold chain. She is thief. Mr. Shinde kehte hain ki हम मेरी एक सोने की चेन थी जिसको शांति ने चुराया क्योंकि शांति मेरे कमरे की सफाई करती थी, सफाई करने में ज़्यादा समय लेती थी और उसके बक्से में 10,000 रुपये पाकर हम आश्चर्य में पड़ गए और हमें ऐसा लगता है कि वो 10,000 रुपये हमारे गोल्ड चेन नेकलेस को चुरा करके बेचे गए पैसे हैं. इस आधार पर हम ऐसा मानते हैं कि शांति ने ही हमारे नेकलेस को चुराया है. नेक्स्ट एडवोकेट राय क्रॉस एग्जामिन, सो What you are basically saying, Kamala, क्या करती हैं, क्रॉस एग्जामिन करती हैं मिसेस शिंदे को. मिसेस शिंदे से पूछती हैं वो, सो वॉट यू आर बेसिकली सेइंग इज दैट यू डिड नॉट सी शांति स्टील द चेन, नॉट डिड यू रिकवर द चेन ऑन शांति ऑल्सो इन देयर ईयर इन थ्री ईयर दैट सी वॉज वर्क फॉर यू, नथिंग हैज बीन स्टोलन फ्रॉम द हाउस. You are also regularly paying her RS 1,000 is salary each month. Advocate Rai examined Sushil and his employer, the defense witness through their testimonies. Employers as a defense witness through their testimony. She is able to show that the RS 10,000 found in Shanti's trunk could well be the earning
आदर सुशील एंड शांति। एडवोकेट राय जो बचाव पक्ष की गवाह के तौर पे सुशील और उसके मालिक से कुछ सवाल पूछती हैं। इन दोनों के बयानों के आधार पर राय यह साबित कर देती हैं कि शांति के जो ट्रंक में 10,000 रुपये मिले वो सुशील और शांति की कड़ी मेहनत के पैसे थे, न कि चुराए गए पैसे थे। इस तरीके से आपने इन स्टोरी को समझा। एज द ट्रायल इज द नियरिंग द कंपटीशन ऑफ सुशील लर्न दैट इंस्पेक्टर शर्मा हैज बस्टेड अ गैंग ऑफ यंग मैन हु हैव बीन स्टीलिंग ज्वेलरी फ्रॉम द सिंदेज नेबरहुड। सम ऑफ मिसेस सिंदेज सन फ्रेंड्स आर पार्ट ऑफ थिंग गैंग। मिसेस सिंदेज सेन हैज बीन फाउंड ऑन टीम। सुशील टेल्स एडवोकेट राय एंड अबाउट दिस। एडवोकेट राय नाउ कॉल्स इंस्पेक्टर शर्मा एज ए डिफेंस विटनेस। डियर स्टूडेंट, आज के लिए इतना ही। वी विल कंटिन्यू दिस स्टोरी इन योर नेक्स्ट वीडियो एंड यू विल सी व्हाट हैपेंड इन द लास्ट ऑफ दिस केस। किस तरीके से क्या शांति अब्राहम फ्री ट्रायल में बची, क्या उन्हें बचाया जा सका, इन चीज़ों पे वी विल डिस्कस ऑन योर नेक्स्ट वीडियो। आज के लिए इतना ही। ओके, गुड बाय एंड टेक केयर।